सदर अंजमन ताजरान जलाल जट्टां मोहम्मद शफीक मुगल ने तकरीब से खताब करते हुए कहा और तंजीम के तमाम ने अहदेदारान को मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उनका कहना था कि तंजीमों का क्या बहुत जरूरी है, इससे ताजर अपने मसाइल हल कर सकते हैं। बड़ा मशहूर हाँ कि नाम बुलाया इन्हें एक यूनियन बनाई है तो यूनियन की पावर वेखो ना, सारा जो निज़ाम है मुल्क का वो ताजर नाल चलता है। ताजर जिहड़े ने अपने हकूक इन्हां नूं अपने लैने चाहिए ने गौरमेंट कोलों, जो टैक्स देते हैं। जिस तरह की गौरमेंट टैक्स लाए ने हर हर काम के उत्ते तो साडा मेन मसला यूनियन का यही होंदा है कि जो टैक्स असीं गौरमेंट देंदे आ तो सानूं फैसिलिटीज भी देण। ये मेरा ये नहीं होंदा कि टैक्स लैना जी असां फलान दुकान अस ब्लाक कर देनी, लाक कर देनी टैक्स ना दित्ता। लेकिन टैक्स का कोई फायदा भी दारोमदार भी वो दारोमदार तादी मिलता है कि यूनियन बनी जाए। इंशाल्लाह अलहमदुलिल्लाह अल्लाह के करम फजल नाल यूनियन बनाई जलाल जट्टां दा नाम अपना पूरे पाकिस्तान में भी रोशन किया और पाकिस्तान सदर नाल साडा कनैक्ट लाहौर दे इस्लामाबाद कोई नाल है इजात किसी को कोई मसला जलाल पुरजन होंदा पे इंशाल्लाह फौरी तौर पर हल कराने हैं। जिस तरह भी होए साडे सदर नाल साडा तलक साडा किसी सियासी जमात नाल कोई लैन देन नहीं। असीं सिर्फ अपने ताजरां नाल जुड़ना है ते 24 घंटे जुड़दे रहना है। इन्होंने बड़ा अच्छा किया है कि कम यूनियन जी पछाण होंदी है, पता लगता है कि पिछले इन्होंने पावर है कोई। ये मैं बड़ा खुश होना इस चीज़ के उत्ते कि बड़ा यूनियन तो बगैर कोई निज़ाम नहीं चलता सही। ये अलहमदुलिल्लाह अच्छा इन्हों का इकदाम है। मैं इन्होंने मुबारकबाद देना सारे साथियों को, अल्लाह ताला इन्होंने खुश रखे तो अपना मकसद हासिल करने उम्मीद है। बड़ी बहुत शुक्रिया जनाब मुगल साहब।